नमस्कार दोस्तों, हम कृष्णा सिंह जो कि स्वास्थ्य विभाग आष्टा तहसील मध्य प्रदेश में कार्यरत हैं और ये अपनी कुछ परेशानियों से विगत 2 वर्षों से परेशान थे, कुछ बीमारियों से। तो हमने मोड पावर इनको दिया था। आइए हम जानते हैं कि इसके बाद वो अपने में क्या परिवर्तन पा रहे हैं। तो आप कब से ले रहे हैं? 8। तो 8 दिन में आपने क्या महसूस किया है इसको खाने के बाद? काफी शरीर में परिवर्तन ठीक लग रहा है, पहले से विशेष है। अच्छा, तो आपको मुख्य रूप से समस्या क्या थी? खांसी आना और कमजोरी। खांसी और कमजोरी थी। दोनों कंट्रोल। अच्छा, पहले आपने कहीं दिखाया था इसके लिए? एलोपैथिक इलाज तो 2 साल से चल रहा था। कहाँ से चल रहा था? भोपाल निशान श्रीवास को पहले अग्रवाल को दिखाया था, फिर निशान श्रीवास। अच्छा, अब आराम लगता है, ये दवाई के बाद मुझे काफी। अच्छा, और शरीर में और क्या परिवर्तन है खांसी के अलावा? नींद नहीं आती थी, वो आने लगी। नींद आ रही है ना? बराबर आ रही। और कुछ? चल ठीक, थैंक यू वेरी मच।